इस फोन को देख रहे हो, देख तो बड़े ध्यान से रहे हो, बट इस फोन को खरीदने की बिल्कुल भी कोशिश मत करना, नहीं तो बाद में बोलोगे भारी मिस्टेक हो गया सर। भारी मिस्टेक होने से पहले वीडियो को ध्यान से देख लेना। इस फोन की प्राइस है 21,999 रुपए। स्पेक्स काफी बढ़िया है। इसके 64 मेगापिक्सल का कैमरा है, 5G फोन है, 4800 mAh की बैटरी है, 120 वाट का AMOLED डिस्प्ले है, 44 वाट की चार्जिंग भी है। बट इस फोन में एक बड़ी लीचर चीज लगी हुई है, आए नहीं भाई हाँ, और वो है इसका स्नैपड्रैगन 4 Gen 1 का प्रोसेसर। और ये प्रोसेसर 13 से 15,000 वाले फोन में भी मिल जाता है। और फोन का नाम जानने से पहले लाइक और फॉलो बटन को फोड़ देना। तो इसका नाम है Vivo Y 205।